नमस्कार सुभी दर्शक बंधु नववर्ष समस्त को हार्दिक हार्दिक अभिनंदन। दर्शक बंधु आम आज ये पहुंचीचु घंटशिला पर्वत रे किंतु घंटशिला पर्वत कौन पे होता कहीं जानी ना किंतु आज गोटे आश्चर्यजनक कथा सबुठी अनेक गुड़े पत्थर पड़ी किंतु गोटे पत्थर को बाड़े घंट शब्द शुभुची। देखो मुझे देखा पत्थर ये हूँ पत्थर साउंड ये भी अच्छी पत्थर साउंड एटा भी देखो पत्थर साउंड किंतु गोटे पत्थर देखो घंट साउंड। दर्शक बंधु कौन ये पत्थर महत्व अच्छी जानापी अंचल सारा समस्त मन में आग्रह प्रकाश कर अनेक दूर दूरांतर लोक भी पत्थर को देखापी आसुच्च किंतु अनेक लोग जो मैंने भी देखी ना से अविश्वास कर हाँ एगुड़ा सब मिछ कथा कि मो भाई मैंने समस्त अच्छा पचारतु मुझे बाड़ौची घंट साउंड शुणु आपड़ जो अविश्वास हो मोर भाई जन कौन भाई टे देखु घंट साउंड टा पत्थर घंट साउंड तुम जो छिड़ा है से पत्थर बाड़े ए खोर्धा जिला बाणपुर रे माँ आराध्य देवी भगवती पीठरू अल्प दूर रे घंटशिला पर्वत किंतु पूर्वर बाणासुर राजा एठारे बसवास करुथिले। ए पहाड़र ना आमे आम बहु पूर्वपुरुष जानिछु समस्त जानिछथि घंटशिला हेले घंटशिला कौन पे होता कहीं जानी ना किंतु आमे एबे भाबुछु बोधे पत्थर जो घंटर साउंड होउछु जे सेई मुनि ऋषिंकर किछि आशीर्वाद बोधे ये घंटशिला घंटी शब्द शुभुची। देखो ये पत्थर पुणी से घंट शब्द जदि आपण माने एटाको अविश्वास बोली भाबुछंती ताले माँ भगवती मंदिर पीठरू किछि दूर घंटशिला पर्वत तांको पाद देशरे रामचंद्र मंदिर और हनुमान मंदिर अच्छी आपण मैंने निजे भी आसी ए पत्थर को छुई टच करके घंट साउंड सुन